जरूरी पड़ता है, बट कल कल रात को मैं पसीने से भीग गया था। टेंशन हो रही थी, पढ़ाई की बहुत टेंशन हो रही है, स्कूल जाना होता है, स्कूल जाना होता है, एग्जाम आ रहे हैं। बाकी कुछ भी नहीं। बाबू आया है, तेरा हाथ अच्छा हो गया? कंप्लीट वीडियो कॉलिंग करके अरे भाई वीडियो बनाएगा वो के चलो इधर चलो ऊपर। यो व्हाट्स अप गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो आज का व्लॉग हम यहाँ चालू कर रहे हैं। मैं अभी जस्ट कॉलेज से आया हूँ और अभी जस्ट नहाया हूँ गाइस। तो क्यों नहाया? क्योंकि बाहर एकदम फाड़ लेवल की गर्मी है गाइस, फाड़ लेवल की। मुझे तू थोड़ी घबरा जा, मेरी याद तन्ने आ जा, तू दे दिए आवाज रे मैं आ जाऊंगा, तोड़ू दुनिया की रीत रह के हार रे। अभी टॉप लिस्ट में चल रहा है, फेवरेट लिस्ट में वाइज गाना। तो हम जैसे कि आप देख रहे हैं बाल जमा रहे हैं, ठीक है। ये तो स्मार्ट तो हुई यार, मतलब खुद के वहम से, मतलब सेल्फ ऑब्सेस्ड हूँ मैं थोड़ा सा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो कॉलेज वाले सब कुछ जाके आ चुके हैं अपन, मंदिर वगैरह सब कुछ। मैं सुबह भी नहाया था बट गर्मी इतनी खतरनाक थी कॉलेज से आते वक्त के थोड़ी क्या हॉटनेस ज़्यादा बढ़ गई मेरी, इसलिए मेरे आसपास अभी, इसलिए ऐसा बाल जमाता हूँ। देख रहा हूँ मैं, पूरा बाल पहले से पीछे कर लो और ऐसा कर लो, और जब बाल आता है तो सेट ये है, लड़कियाँ फ्लैट, तुम्हारे ऊपर लड़कियाँ फ्लैट हो जाएगी बिल्कुल। तो ठीक है, तो अब चलते खाना ना खाने, ठीक है। अरे आउटफिट चेक नहीं दूंगा, क्यों? क्योंकि मैंने आज चड्डा पहना है। यू नो आई लव दिस सीजन, लाइक यार भाई चड्डा पहन के निक्कर वाला सीजन भाई, यू नो आई लाइक दिस निक्कर वाला सीजन, बोलता हूँ मैं इसको, निक्कर वाला सीजन। तो ये खाने के लिए ये बन चुकी, क्या बना है मम्मी? बल्लोर। क्या बना है? बल्लोर। बल्लोर बनी है, ये खत्म ही नहीं हो रहे। ला आ जाओ यार, खा लो यार, खत्म ही नहीं हो रहे ये चीजें। बल्लोर बनी है और हमारी प्यारी प्यारी रोटियां गाइस, रोटियां ऐसे बोलूं। वाटर इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट गाइस, बी हाइड्रेटेड गाइस, बी हाइड्रेटेड। डिहाइड्रेशन में मत रहो, चक्कर चुक्कर आएंगे तुमको भी। बंद कर दे, कॉपीराइट आ जाएगा अभी, बंद कर दे, बंद कर दे अभी, व्लॉगिंग करने दे पहले। टीवी में चल रहा है वो, वीडियो में थोड़ी डाला क्या? मारे फेरे पास आने को मेरे। तो अब खाना ना खाते हैं, और वो तो बाहर जाने का चल रहा है, बोले तो शूट्स वगैरह पे, प्रॉपर्टीज़ वगैरह के, तो उसके लिए जाएंगे। तो पहले प्रॉपर्टीज़ की बात करते हैं, अपना प्रॉपर्टी कौन कौन सी है, और फिर शूट करके आते हैं, ठीक है। कॉलेज से अपन आ चुके हैं, मंदिर अपन जा चुके हैं, कोई काम है नहीं अपने को, अभी इसी प्रॉपर्टी का शूट करना है, फिर आके जिम जाना है, फिर थोड़ी बहुत देर अपने दोस्तों का टाइम स्पेंड करना है अपने को, देन अपन जिम जाएंगे, देन पढ़ाई करेंगे, बिकॉज पढ़ाई इज ऑल्सो मैंडेटरी, ओके। पढ़ाई, विद्या ग्रहण करना बहुत ज़रूरी है। विद्या ग्रहण करोगे तो ही आप आगे बढ़ पाओगे, वरना नहीं बढ़ पाओगे। विद्या पढ़ो, पढ़ो, सीधी बात, नो बकवास, पढ़ो। मैं नहीं पढ़ता हूँ बात अलग है, पर तुम पढ़ो। मैं तो मजाक करता हूँ बस बैठ के। तुम पढ़ो गाइस, तुम पढ़ो, पढ़ो, मैं तुम्हारे साथ हूँ, पढ़ो तुम। तुम्हारे को सपोर्ट में करेगा कैसे? व्लॉग बना के मोटे। जो पानी से नहाएगा वो लिबास बदलेगा, जो पसीने से नहाएगा वो एक दिन इतिहास बदलेगा। चलो पढ़ो अब जल्दी से, खोलो कॉपी और करो ये सी तैयारी। तुम्हारे साथ हूँ मैं, तुम्हारे साथ हूँ, पढ़ो तुम, देख रहा हूँ मैं तुमको। गाइस अभी मम्मी जो है वो नारियल के लड्डू बनाने का सोच रही थी, तो वो नारियल के लड्डू बना रही है गाइस। कॉपीराइट आ जाएगा इसका, कॉपीराइट आ जाएगा, आवाज नहीं करते, गंदी बात। मैं कॉपीराइट नहीं आने दूंगी, मैं खुद से घुमा दूंगी। तो ये अभी बेसन का लड्डू, नारियल के लड्डू बन रहे हैं। जो चटक होती है ना, उसको पीस के उसके अंदर खोपरे का पूरा डाल के ऐसे करके बनते हैं ना। कैसे बनते हैं गाइस? मुझे लगता है हमारा मिक्सर खराब हो गया है। क्यों? वाओ,
निकल, हटाओ। कुछ घूम ही नहीं रहा है। कैसे बनते हैं लड्डू बताओ, रेसिपी शेयर करो। ये नारियल का बूरा था, मैं अच्छे से इसको पूरा कर लिया है मैंने। अब इसको मैं सेकूंगी, फिर इसमें थोड़ा सा दूध डालूंगी, फिर इसमें डालूंगी इलायची, काजू, बादाम, जो सूखे ड्राई फ्रूट रहते हैं वो, फिर इसमें शक्कर का बूरा डाल के इसको अच्छे से सेक के और लड्डू बांध लूँगी। आप देखते रहिए मेरे साथ। अच्छा, ब्लॉग चैनल तो मेरा है। लाडले ब्लॉग चैनल तो मेरा है, तो तुम्हारे साथ क्यों देखेंगे भैया? ले यार, अब कहीं खराब मिक्सर तो बंद गई हो। इसकी सर्विसिंग करानी पड़ेगी। पेड़ बाहर निकल रहा है मेरा बहुत ज़्यादा ही, तोंदे आ रही मेरी बाहर। ये इनको कहीं काम है नहीं, जीवन भर बस आड़े टेढ़े पड़े रहेंगे स्ट्रक्चर में। ये इनके कहीं संपट कहीं नहीं पड़ती जीवन में। घड़ी हो गया पड़े हुए। खड़ी होकर पड़े हुए रहेंगे दिन भर बस। लात तो मारी हुआ है नहीं, मेरी छोरा लाती वो डेंजर आदमी है। ये अब इस आवाज़ में व्लॉगिंग नहीं करना देंगे अपने को, तो अपन चलते पीछे वाले कमरे में और आराम से थोड़ा बहुत रेस्ट करते हैं, क्योंकि अभी कहीं जाना अपने को है नहीं। तो अपन में सोच रहा हूँ कि अभी कुछ क्रिएटिव करते हैं, कुछ करने की सोच रहा हूँ मैं। क्या करूँ, कुछ अच्छा क्रिएटिव चाहता हूँ मैं। क्रिएटिव करने का मैं सो जाता हूँ। वेरी क्रिएटिव गाइज, वेरी क्रिएटिव। लोग दिन में सोते हैं, तुम आधे दिन में सो जाओ। जैसे 1 बजती सोते, तुम 3 बजे सो जाओ, आधा दिन लग गया, आधे दिन में सो रहे हो तुम। क्रिएटिवनेस देख रहे हो मेरी, कितनी खतरनाक क्रिएटिव। और अभी मैं सोच रहा हूँ फुटबॉल सही करानी। मेरी फुटबॉल है ये फुटबॉल मेरी थोड़ी सी ख़राब हो चुकी है, ये इसकी थोड़ी फट चुकी है। ये नहीं, वो नहीं देखना, गंदी बात नहीं देखते नहीं। तो ये जो मेरी ये है फुटबॉल, ये फट चुकी है, तो इसको भी सही करानी है मेरे को। ये भी सही कराऊंगा मैं। और कुछ क्रिएटिव करके सोच रहा था, मैं सोच रहा हूँ कि 3 बज चुकी है, सो जाते, बट नहीं, काम करना है। वो जाता अभी काम करेंगे पहले सारा निपटा के, फिर सोचेंगे सोने का, ठीक है। तो मैंने जैसे बोला था कि मेरे को एक इंटरेस्टिंग चीज़ करनी है, तो मैंने जाकर इंटरेस्टिंग चीज़ में क्या करा तूने आज इंटरेस्टिंग? सोया तू और क्या? इंटरेस्टिंग चीज़ में आज मैंने अच्छी सी दिन की नींद ली। अब ये उठे हैं और ये मेरे घर वालों को क्या पता क्या भूत चढ़ गया इस आदमी को देखने का। ये दिन भर ये इसी को ही देखते रहेंगे हैं इस आदमी को देखने का ऐसे नहीं बोलना चाहिए, ऐसे बोला अच्छे से बोल उसको। तो वो देख रहे हो, बट दिन भर देख रहे हो। दिन भर सुबह उठेंगे 6 बजे से लेके रात को सोते तक उसको सो रो भाई, ठीक है। देखो वो देखो फीड देखो मेरी, तुम अब यूट्यूब फीड ये देखो, घर से निकाल दिया और मेरे पास आ गया। ड्राइविंग कार, वो उर्मिला आ गई उधर मिथिलेश की बीवी आ गई, कुमार सानू आ गए हैं। मतलब दिन भर सौरव जोशी उठा हुआ, अभी सौरव जोशी देख रहा हूँ मैं भी। क्या बोला, यही चल रहा है। ये देखो तुम्हारे लड्डू बन चुके हैं। लड्डू बहुत अच्छे बने, बहुत अच्छे लड्डू बने। बस तो अब चाय वगैरह भी चाय बना रहे, उठ के जा। तो मैं नहीं बना रहा, बना दीजिए मैंने पहले। चाय बना, उठ के जा। पहले बना दी थी मैंने। बोलो कि चाय बनाए, बना चल निकल। बाद में मेरे को गाइड देते रहना, गाइडेंस करते रहना। कोई गाइडेंस नहीं मिल रही, चाय बना, जाके निकल। चाय बन रही है, 50 बार समझा ही। देखो चाय से बनानी है। हाँ क्या कर रहा है ये? बार बार फोन करेगा तेरे को, गाइड वाली है क्यों? वो तो सिलवाना है उसको। ठीक है। नई चम्मच शक्कर और 3 कटोरी चाय पत्ती, 3 नई कटोरी शक्कर और 3 चम्मच चाय पत्ती है ना। और दूध कितना लेगा? 1 कप दूध, 1 कप पानी। जाओ। गाइज वी आर रेडी फॉर द जिम, ठीक है। अब हम जिम के लिए निकल रहे हैं, ठीक है। मील अपनी कंप्लीट हो चुकी है, बैग अपना पैक हो चुका है पूरा, ठीक है। आपसे मिलते हैं जिम में। अभी मैं अंदर आया तो एक लड़का खड़ा था यहाँ पर, पोजिंग कर रहा था। वो इनसिक्योर हो गया मुझे देख के, आई डोंट नो व्हाई, बट और उसने शर्ट डाला कि पोजिंग वगैरह कर रहा था। मैं जस्ट सेंटर हुआ, ऐसे मुड़ गया वो। उसको इनसिक्योर फील हो गया भाई, उसको इनसिक्योर फील हो गया। एनीवेज अपन आ चुके हैं जिम। आज ट्राइपॉड नहीं आए हैं, तो बस यही है जिम का शूट, बाकी वर्कआउट वगैरह कोई शूट नहीं है, ठीक है। ठीक है, तो वर्कआउट करते हैं, वर्कआउट करने बाद से मिलते हैं।
कहाँ मिलेंगे क्या पता, कहाँ मिलेंगे, जहाँ मिलेंगे मिलते हैं, ठीक है। मेरे को भी नहीं पता कि वो लोग आएंगे कि नहीं आएंगे मेरे घर पे, मैं जाऊँगा कि नहीं जाऊँगा, ठीक है। बट हाँ मिलेंगे, बहुत जल्दी मिलेंगे, ठीक है। जिम करने आते हैं, पंप चेक कराऊंगा तो अच्छे से, यहाँ रख के चेक कराऊंगा पंप, यहाँ रख के पोजिंग करूँगा अच्छी, नेक्स्ट, ठीक है। तो थोड़ी देर बाद मिलता तो उससे जिम करके, ठीक है। कई बजेगी है 7, मैं तुमको मिलूँगा वो भी 8:30 8:45 तक, ठीक है। आराम से जिम करूँगा बढ़िया वाली। आज ये पटे मारेंगे, पटे क्या मारेंगे, पटे और कंधे मारेंगे, ठीक है। छाती मार ली अपन ने, पटे और कंधे मारेंगे, कल छाती मारेंगे, ठीक है। मुझे थोड़ी देर बाद गाइस वर्कआउट कंप्लीट, आप पंप देख देते तुमको है ना। आई डोंट नो, मैं लिख रहा हूँ ऐसे मारे तो ये मैं पंप चेक करा रहा हूँ ना। वर्कआउट कंप्लीट अपना, ठीक है। अपन चल रहे हैं नीचे, अपना नकुल बल्ली नीचे वेट कर रहे हैं। और क्या बता हम लोग कहाँ जाए, आई डोंट नो, मतलब नीचे चलते हैं, ठीक है। चलो फोकस, कैमरा में फोकस करो। गाइस इफ यू वांट योर डेडलिफ्ट, बेंच एंड स्क्वाट्स बड़े तो घर में करो, ट्रेन करो जिम आके, तब बढ़ेगी, ठीक है ना, तो इसलिए बढ़ने वाली। डेली रात 8 बजते ही इनके चूल होती है कि अच्छा चूल होती है कि फैमिली ब्लॉग्स, जस्ट फैमिली ब्लॉग्स। ये फैमिली व्लॉग बना रहा हूँ मैं, तुम्हारी हरकतें देख के नहीं लग रहा ना। मैंने कुछ बोला रे, इसकी शक्ल वो जूस जैसी है तो तू क्या फैमिली ब्लॉग में नहीं डालेगा इसको? बोल बड़ा ये तो जब्बा बोलेंगे इसको, भाड़ खाओ, या हैदराबादी, है हैदराबादी बोलते हैं, हैदराबादी। ले चल हो गया भाई तेरा। तो ये लोग आए हैं चाय पीने के लिए, बट पैसे किसी के पास भी नहीं है, तो कौन पिलाएगा, डिसाइड करो। जिसके पास पल्सर होगी वो पिलाएगा। मेरे घर नहीं, मैं बेच खाया, मैं तो पल्सर ही बेच खाया, मेरी बेच ही खाया। उठा ले आज तो। हो तेरे में जोर तो उठा ले जा जो। ए पिताजी देखेंगे अब लोग, ये व्लॉग में डाल दिया मैंने, और कल अगर मेरे पप्पा ने तेरे को बोला मैंने तो अगर मेरे पप्पा ने कल तेरे को बोला तो क्या बोलेगा, बोल। मैं जानता ही नहीं तेरे को। गाइस अपना डिनर हो चुका है और अब अपनी लग चुकी है ड्यूटी। ड्यूटी कहाँ लगी मैं आपको बताता हूँ, मेरे गेम स्टेशन पे मेरी ड्यूटी लग चुकी है। ये मैंने साफ़ कर दिया है अभी, अब इधर मेरी ड्यूटी लग चुकी है। तो इस ड्यूटी को कंप्लीट करते हैं, उससे पहले हम लगाएंगे गाना, बिकॉज गाने की बिना हमको मज़ा नहीं आता, क्या दिक्कत हुआ है। पहले हम लगाएंगे गाना, पहले गाना लगाएंगे टीवी में, देन हम कुछ आगे हाथ बढ़ाएंगे। अब हम बर्तनों की ओर बढ़ते हैं, ऐसे समझे। तो पहले गाना लगाते हैं, फिर बर्तन साफ करते हैं, फिर व्लॉग एडिट करते हैं, और फिर आपसे कल मिलते हैं, ठीक है। तो आज के व्लॉग को करते हैं यहीं पर एंड। आई होप आपको ये व्लॉग पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो चैनल पर नए सब्सक्राइब करना और इस व्लॉग को लाइक करना, ठीक है। मिलते हैं आपसे अगले व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।